नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे रेस्पिथिक एलएस के बारे में। रेस्पिथिक एलएस एक कफ सिरप है, यानी कि इसका इस्तेमाल आपका मेनली बलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है। इसमें जो आपका कंपोजिशन होता है वो अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होता है, ग्वानिफेंसिन होता है और लिवोसल्ब्यूटामोल सल्फेट होता है। ये एक स्मार्ट लेबोरेटरीज़ का होता है, ठीक है। इसका इस्तेमाल आपका बलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है, यानी कि किसको बलगम वाली खांसी हो रही है, यानी कि एडल्ट्स के लिए मेनली इसका यूज़ किया जाता है, यानी कि बड़ों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिसको बलगम वाली खांसी हो रही है या फिर सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो वह इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको थोड़ा परहेज़ भी करना पड़ेगा, यानी कि ठंडी चीज़ों से आपको दूर रहना पड़ेगा, जैसे कि दही हो गया, ठंडा पानी हो गया, और आपको मेनली चावल का परहेज़ करना पड़ेगा इसमें, तभी ये सिरप आपकी काम करती है।